तो दोस्तों इसको बोलते हैं बंसीवट। आइए हम आपको बंसीवट भी दिखाते हैं और वो वृक्ष भी दिखाते हैं जिसमें से बंसी की आवाज आती है। नाची बनती है ना। यही वो वृक्ष है जहाँ से बंसी की आवाज़ आती है। आप देख रहे होंगे कान लगाकर जो सुन रहे हैं वो बंसी की आवाज़ को सुनना चाहते हैं। दोस्तों जो राधा कृष्ण का पक्का वक्त है उसी को वो आवाज़ सुनाई देगी।